जी तो अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग सब ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे। और आज मैं न्यू व्लॉग लेकर आई हूँ और मैंने दराज से ऑर्डर किया था, तो मैंने कहा चलो इसका रिव्यू देते हैं। क्योंकि 11/11 की सेल चल रही थी तो मुझे चीज़ें चाहिए थी, तो मैंने कहा चलो इनकी वीडियो बनाते हैं। तो ये कल ही ऑर्डर आया था मेरे पास, तो मैंने कहा चलो इसकी वीडियो बनाते हैं। तो मैंने ये 2 चीज़ें ऑर्डर करी थी और दोनों ही बहुत ही ज़बरदस्त, जिसको बोलते हैं ना, बहुत अच्छी, बहुत ज़बरदस्त। तो अगर आप लोगों को भी मंगानी है तो इसका लिंक मेरी डिस्क्रिप्शन में मौजूद होगा, तो आप लोग भी जाके वहाँ उस लिंक से मंगा सकते हैं। जी तो अ, चलें स्टार्ट करते हैं। ये देखें, पहले मैंने मंगाया था ये चॉपर, क्योंकि एक हाथ से खोलना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा था। खैर मैंने फिर भी ट्राई किया। खैर मैंने निकाला, ये देखें, ये मैं कर रही थी, इसको ओपन कर रही थी। मैंने मंगाया था ये चॉपर थोड़ा सा चेंज था, न्यू स्टाइल का आया था इस दफ़ा। तो मैंने कहा चलो मंगाते हैं इसको, और ये बहुत रीज़नेबल प्राइस में मुझे मिला है। तो इसको मैंने यहाँ से इसको ओपन करा, यहाँ से। जी तो मैंने इसका ये पहले ये मोटर थी, ये छोटी सी मोटर थी, ये मोटर मैंने निकाली है इसमें से, क्योंकि एक हाथ से वीडियो बनाना और एक हाथ से ये सारी चीज़ें करना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है। खैर मैंने फिर भी ट्राई किया, मैंने ये बनाई, ये नीचे रखी मैंने। और ये देखिए, मैं इसकी अभी ये बॉक्स भी निकालती हूँ, 1 मिनट। ये सारी चीज़ें मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ। ये देखें, इसका कवर निकाला, ये इसका जग है। ये जग निकाल के मैंने इसको रखा। ये देखें, ये स्टील का जग था। इसके अंदर मैं पूरा मतलब 3 ब्लेड थे इसमें। ये इनका एक पेशकश था, पता नहीं ये किस चीज़ के लिए दिया था, मगर खैर दिया था इन्होंने। तो ये देखें, मैंने ओपन करके मैं ये दिखा रही थी। ब्लेड देखें, इसमें ये वारंटी कार्ड है इसका। और अच्छा स्पेस था, स्पेस भी अच्छा था इसमें, कि आराम से मतलब कीमा, ये शामी कबाब हैं जो भी है वो आप चॉप कर सकते हैं। ये इसका वारंटी कार्ड था, 1 ईयर की वारंटी थी। ये इनका ब्लेड है, ये देखें, 3 उसका लेयर का ब्लेड है ये। और ब्लेड पे भी प्लास्टिक के वो कवर चढ़ाए हुए थे ताकि हाथ ना कटे। और ये नीचे का इनकी रबड़ थी ताकि ये फिक्स हो जाए। ये नाइफ़ थी इसकी, और स्टील का था। ये बहुत अच्छा था, बहुत ज़बरदस्त था। जी तो मैं तो रिकमेंड करूँगी कि आप लोग भी दराज दराज की ये सेल जो चल रही है इससे फ़ायदा उठाएं और ये चीज़ें मंगाएं। बहुत बहुत रीज़नेबल प्राइस में मिल रही हैं। और ये मुझे तकरीबन मिला है 3500 का। ये न्यू चॉपर आया है और ये बहुत अच्छा है। इसका मैंने वर्किंग करके भी देखी कि ये सही चल रहा है या नहीं चल रहा, मगर ये कि बहुत अच्छा। बहुत मतलब पार्सल थोड़ा सा लेट हो गया था, मगर ये कि वर्किंग इसकी बहुत अच्छी है। मैंने पीस पास के भी देख लिया था, ये कि चला के देख लिया, ये कि बहुत अच्छा है। मैं तो रिकमेंड करूँगी कि इसको आप लोग भी ऑर्डर करें। चलें जी, इसके अलावा अगर मेरे चैनल पे आप लोग नए हैं तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें माय चैनल। और ये देखें, इसका ये लुक था, इसका डिब्बे के ऊपर ये लुक बना था, बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही ज़बरदस्त। मैं तो 10 इसको रेट दूँगी कि बहुत अच्छा था ये। जी तो मैंने इसको फिर पैक करके रखा है। जी तो इसके बाद दूसरे पार्सल की बारी आती है। ये मैंने दूसरा पार्सल मंगाया था, तो ये पहले 2 दिन पहले आ चुका था। तो इसको भी ओपन करके मैं आपको दिखाती हूँ सारी चीज़ें। तो ये मैंने मंगाया था ग्राइंडर, और मेरा ग्राइंडर ख़राब हो गया था, तो इस वजह से मैंने ऑर्डर किया था। अब ये एक हाथ से निकालना मुश्किल था, तो खैर मैंने कहा चलो मैं ट्राई करती हूँ, फिर भी निकालती हूँ और आपको विज़िट कराती हूँ। तो थोड़ा सा कैमरा हाथ से हिल रहा था, तो उसके लिए माज़रत। और ये देखें आप, ये देखें, इसका लुक देख लें। ये नेशनल का नेशनल का है ये। और ये सही था, बस मतलब ज़्यादा जिसको बोलते हैं ना अच्छा, वो चीज़ नहीं थी, मगर ये कि फिर भी गुजारे के लायक था। ये अगर रीज़नेबल प्राइस में आपको इस प्राइस में अगर मिल भी रहा है तो ये तो बहुत अच्छा था। तो ये जग निकाल कर मैं दिखाती हूँ और इसकी मोटर भी निकालती हूँ। ये देखें, थोड़ा सा ज़रा सा ये ऊपर नीचे हो रहा था, क्योंकि डिब्बा बड़ा था और मेरा एक हाथ से करना वो थोड़ी सी मुश्किल हो रही थी। खैर ये देखें, मैंने ये निकाल के ये रखा है यहाँ पे। ये देखें,
ये था, इसकी मोटर थी, मोटर भी चला के देख ली थी, बहुत अच्छी थी, हैवी है मोटर भी। और ये कि ये देखें, इसका अंदर ये मसाले पीसने वाला था, ये ये इसका ग्राइंडर था, ये चॉपर था। तो ये देखें आप कैसे था। और ये देखें कितना अच्छा लग रहा था, सही लग रहा था। ये देखें बहुत अच्छा, ज़बरदस्त। ये भी बहुत, मैं भी इसको रेकमेंड करूँगी कि अगर ये 2500 में आपको मिल रहा है तो बहुत अच्छा है। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। अगर आप लोगों को भी ऑर्डर करना है तो आप भी ऑर्डर करके इसको मंगवा सकते हैं। तो जी, ये दोनों चीज़ें मैंने दराज़ से मंगाई थी। अब ये देखें, दोनों बहुत ही ज़बरदस्त थी, मुझे तो बहुत अच्छी लगी। अब आप लोगों को कैसी लगी ज़रूर बताइएगा कमेंट में। चलें फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं इंशाल्लाह। फिर मैंने अभी 2-3 चीज़ें और भी ऑर्डर करी हैं, वो भी आ जाएँ तो उसके बाद उसका रिव्यू भी फिर मैं आप लोगों को दिखाऊँगी। तो चलें चलते हैं इसी उम्मीद के साथ के बाद मेरी वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। अल्लाह हाफ़िज़, बाय बाय।